ये बूढ़ा बंदर रोज एक जानवर मारता है। अब तक बंदर जंगल के सभी जानवर मार चुका था, मगर बंदर कभी नेवला नहीं मार पाया, इसलिए उसका सपना जंगल के सभी नेवला मारना होता है। लेकिन चालाक बंदर नेवला पकड़ने की बजाय गड्ढा बनाकर उसका बीज लगा देता है। अब पानी देना बचा था। बंदर जब पानी ढूंढता है, अमरूद का पेड़ मिल जाता है, मगर अमरूदों में पानी नहीं था, जिससे बंदर दोबारा ढूंढता है। तभी पानी का भरा मोटा पक्षी दिख जाता है। चालाक बंदर उस पक्षी को पकड़कर सारा रस उसी गड्ढे में निचोड़कर भर देता है। अब बंदर दूसरे दिन आता है, मगर पेड़ ढेरों कबूतरों से लदा था, जिससे उसका सपना टूट जाता है। इसलिए नाराज बंदर मारकर खूब कबूतर खाता है।